हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक पैन में 4 कप पानी ले लेंगे। अब इसमें डालेंगे 2 इंच दालचीनी का टुकड़ा। अब इसमें डालेंगे 4 लौंग। अब इसमें डालेंगे 8 से 10 तुलसी का पत्ता। तुलसी का पत्ता जो होता है वो हमारे इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है। यहाँ हम डाल रहे हैं एक तेज पत्ता, इसे हम तोड़ के डालेंगे। यहाँ मिठास के लिए हम डाल रहे हैं 2 चम्मच मिश्री। अब यहाँ डालेंगे हम 1 टीस्पून सौंफ, 8 से 10 काली मिर्च और 1 इंच अदरक। इसे हम क्रश करके डालेंगे। अब ये यहाँ क्रश हो चुका है, तो अब हम इसे डाल देते हैं। अब यहाँ मैं डाल रही हूँ 2 इलायची, इसे हम तोड़ के डालेंगे। अब यहाँ डालेंगे 1/3 छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ एक उबाल आ जाने के बाद हम इसे ढक देंगे और लो फ्लेम पे 15 मिनट तक पकाएंगे। पंद्रह मिनट हो चुके और हमारा इम्यूनिटी बूस्टर रेडी है। अब हम इसे छान लेंगे और सर्व करेंगे।